यह है Vivo T3 Pro 25,000 के रेंज में आने वाला कमाल का मॉडल। मैं आपको जल्दी से बताता हूँ इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज यानी कि प्रोस एंड कॉन्स। पहला एडवांटेज है 6.7 इंच की कर्व्ड एमोलेड डिस्प्ले, 4500 निट्स की पीक ब्राइटनेस, काफी अच्छी है। दूसरा एडवांटेज है 7 Gen 3 का प्रोसेसर जिसका अंतुतु स्कोर 8.25 लाख के आसपास आता है। इस प्राइस रेंज में काफी अच्छा प्रोसेसर है। तीसरा एडवांटेज है 5500 mAh की बैटरी और 80 वोल्ट का चार्जर। और आखिरी एडवांटेज है 7.49 mm की थिकनेस जो कि आपको ग्रीन कलर वाले मॉडल में मिलेगी। अब बात करते हैं इसके डिसएडवांटेज के बारे में। पहला